हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे शिपोक एजुकेशन चैनल पर। दोस्तों, आज हम आपको 10 मिनट का टाइप टेस्ट करके दिखाएंगे। हमारा उद्देश्य ये है कि आप ये देख सकें कि एग्ज़ाम में किस तरह आपको टाइप करना है। दोस्तों, अधिकतर एग्ज़ाम में बैक स्पेस अलाउ होता है 1 वर्ड तक। तो आज हम बैक स्पेस का भी यूज़ करेंगे ताकि हम पूरे में से पूरे नंबर ला सकें। तो एक बार मैं दोस्तों RSMSSB का LDC टेस्ट लगा लेता हूँ हिंदी के अंदर। तो आपको ये देखना है कि आपको किस तरीके से टाइप करना है और पूरे 25 में से 25 नंबर लाने के लिए कैसे टाइप करना है। तो एक बार हम देख लेते हैं। आप ये देख सकते हो कि इसमें हिंदी के एग्ज़ाम के लिए 400 वर्ड्स आएंगे, 1 वर्ड तक बैक स्पेस अलाउ रहेगा और हम मैक्सिमम लिमिट ले लेते हैं। और एक बार दोस्तों हम स्टार्ट कर लेते हैं। हम एक्सरसाइज 1 से चलेंगे दोस्तों। आज मेरी कोशिश रहेगी कि बैक स्पेस अलाउ करके टाइप करने की, क्योंकि जब बैक स्पेस अलाउ किया हुआ है तो हम कोशिश करेंगे कि बैक स्पेस का यूज़ कम करें, लेकिन नंबर पूरे में से पूरे लाएं। तो एक बार आप देखिए कि हम किस तरीके से टाइप करते हैं। जैसे तो हम स्टार्ट करते हैं दोस्तों। आपके सामने हमने एक्सरसाइज नंबर 1 लगा ली है 10 मिनट के लिए। तो मैं इसको शुरू करता हूँ दोस्तों।
स्क्रॉल बहुत आराम से करना है दोस्तों, बिल्कुल शब्द का ध्यान देते हुए। हमारे सामने शब्द है सहयोग, हम इसको ऊपर तक ले जाएंगे। सहयोग, फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे, दोबारा से करना।
दोस्तों रिजल्ट हमारे सामने है। हमने टोटल वर्ड टाइप किए हैं 628, जिसमें से सही शब्द है 587। ग्रॉस स्पीड 62 की है और नेट स्पीड 58 की है और बैक स्पेस हमने यूज़ किया 51 बार। तो हमने एक्स्ट्रा मतलब 400 वर्ड्स का आंकड़ा पार किया है, इसलिए शायद ये जो ऐप है ये हमारे पूरे 25 में से 25 नंबर दिखा रहा है। मेरा बैक स्पेस यूज़ करने का कारण दोस्तों आपको ये सिखाना है कि बैक स्पेस यूज इसलिए करना है, शुरुआत में तो नहीं करना है आपको, जब लास्ट के एग्ज़ाम में आप टेस्ट देंगे उस टाइम पे बैक स्पेस की आदत इसलिए लगानी है ताकि 1 वर्ड तक आप उसको सही कर सके, ताकि आपके पूरे 25 में से 25 नंबर आ सके। और स्पीड दोस्तों आपको 40 प्लस की लेके जानी है, यानी 50 तक स्पीड तो आपको कम से कम करनी है ताकि आप सही समय में बैक स्पेस का यूज़ करते हुए इसको आप टाइप कर सकें। तो आपने रिजल्ट देख लिया दोस्तों, ये हमारे बिल्कुल इस हिसाब से दिखा रहा है, ये RSSB LDC के पैटर्न के हिसाब से मिस वर्ड 74 दिखा रहा है इसमें। यहाँ पे दोस्तों जानबूझ के मैंने लाइन भी मिस की है ताकि आपको ये पता लग सके कि जब स्क्रॉल करते टाइम पे हमें शब्द का बहुत अच्छे से ध्यान रखना है ताकि हम सही तरीके से इसको टाइप कर सकें और हमारी फोकस बना रहे। मैं आपको ऐसे ही जो मिस्टेक आपसे हो सकती है वो सब मैं आपके सामने लाऊंगा और वो मिस्टेक्स आपको नहीं करनी है। ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, और ऐसी अगर सीरीज़ आप देखना चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताना, हम इसका नेक्स्ट पार्ट और नेक्स्ट एक्सरसाइज की भी टाइप करके दिखाएंगे। और उसमें हम 100% एक्यूरेसी के साथ सिखाएंगे आपको कि पूरे में से 25 में से 25 नंबर बिना बैक स्पेस यूज़ किए हुए, और पूरे 400 वर्ड्स का हम करके दिखाएंगे आपको पैराग्राफ दोस्तों। थैंक यू दोस्तों।